मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया में बोट के एक्सीडेंट की खबर सुनने के बाद पूरा मुंबई डरा हुआ है, क्योंकि बुधवार को गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा केव जा रही नील कमल नाम की नाव को शाम के 3:55 पर नेवी की एक बोट ने टक्कर मार दी, जिसकी वजह से नाव का बैलेंस बिगड़ गया और नाव समुद्र में ही पलट गई। इस घटना के बाद लोग बोट पर बैठने से भी डरने लगे हैं, ये सोचकर कि कहीं हमारे साथ भी ऐसा न हो जाए, क्योंकि मुंबई के इस हादसे में अब तक 13 लोगों की मौत हो गई है और 115 लोगों को रेस्क्यू टीम ने सही सलामत बचा लिया है। लेकिन रेस्क्यू टीम ने कहा कि 2 लोग अभी भी लापता है और उसके साथ ही 2 लोगों की हालत बेहद गंभीर है। लेकिन इस हादसे में नासिक के पिंपड़ गांव के रहने वाले राकेश आहिरे, उनकी पत्नी हर्षदा और 6 साल के बेटे निवेश की मौत हो गई। राकेश को दमे की बीमारी थी, इसीलिए तीनों मुंबई इलाज कराने के लिए गए थे। इससे पहले 13 मई को मुंबई के घाट के ऊपर में पेट्रोल पंप पर जो हादसा हुआ था उसमें 17 लोगों की मौत हो गई थी और 75 लोग घायल थे। और हाल ही में कुर्ला में BST के बस ने एक्सीडेंट कर दिया, जिसमें 7 लोग मारे गए और 50 से भी ज्यादा लोग जख्मी